So we start our meeting. We are live on Facebook, on Yopaka Sports Center of Excellence, on our page. Firstly, good evening to everybody. We welcome you all at Yopaka Sports Center of Excellence. Today, we are here to listen to Dr. Sandeep G. Gaikwad. He is with us. He will be telling us about sports rehabilitation and sports prehab training. What is prehab training? How you can avoid injury during sports? How you can recover if you are injured from sports? We will be listening more about in detail from Mr. Dr. Sandeep G. Gaikwad. Picture some glimpse of our institute, Yopaka Sports Center of Excellence. Some beautiful pictures. This is a 25-acre property in the beautiful city of Abu Road, Mount Abu, a beautiful hill station. This is a football ground. This is a tennis court. This is a premises. Our only vision from this institute is to produce international athletes for India who can bring medals, who can bring medals for us, who can bring medals for India in all kinds of sports. We will strive to give them top-notch facilities, top-notch infrastructure. Yehi hamari asha, yehi hamari koshish hai with this institute. Dr. Suresh Sharma is also with us. He is the director of our institute. Uttam Ji Agrawal is also with us. He is the chairman. I would like to give the mic now to Dr. Suresh Sharma. Please introduce Dr. Suresh Sharma. Can you hear me? Yes, I am audible. Yes. Please introduce yourself and Dr. Sandeep Ji and take the meeting ahead. Thank you. Thank you. Thank you for the opportunity. I welcome you all on the beautiful platform of Yopaka Sports Center. As you all know, like, we are here to discuss about like sports rehab today. And when someone says about sports rehab, we actually think of an injury. So today we have a guest who is actually an expert from the same field, and he's gonna explain each and every point, all the questions what you have, because he's in this field from last 15 years, and have actually recovered pioneer athletes from the devastated states as well. And currently he's been the head physio of Maharashtra Ranji team, and your favorite, I am sure, like, pro kabaddi is everyone's favorite, and many are like interested in. Key person is a sportsman, whether he's been associated to a particular sport or an individual sport, but aap agar aap ek person ho to aapko sports ke sath mein to associated rehna hi hai, because yes. Even day to day challenges bhi wo sports ki tarah hi hota hai. When we climb stairs, when we do certain activities, absolutely right, yeah, exactly. Yeah, so, sir, would like some of your experience that as a sports physiotherapist, like you must have assisted or you must have helped such a great athletes as well. So, yeah. Like, experience, sir, आपसे चाहिए था कि मतलब कौन से athletes हैं जो हम लोग नाम पहचानते हैं, हमें उन्होंने टीवी पे देखा है, but actually वो बहुत बड़ी बड़ी injury से गुजरे भी हैं, and they have recovered it well with the help of your sports physio. Suresh, I cannot take the names of the player, but definitely without okay. taking a name, I will tell uh-huh. you about some incidents which we have, I have come across with the teams in kabaddi, cricket also, in Commonwealth Games also. I'll start okay. with 2008 games. We have a wonderful badminton player, and okay. She comes for us in a two days before the games. In Pune, and she is wanted to adapt with the environment of Pune and all, and we help her in a adaptation of that particular games. So we found that she is running too much for that particular, you know, particular event. So we advise her ki, ma'am, now you are coming for the last event of this sports which is after going B2, so now you have to reduce your intensity and keep your energy reserve for that particular event. So you minimize, and we will let you know
what things you have to do. And believe me, with that particular sports, in sports periodization, we call it as a periodization in that, when we minimize her activity and give her a rest and all, when she come with the experience and told us that, doc, whatever you told about, you know, conservation of energy, taking precautions and everything, I am able to play 100% of my game. And my opponent was really tired because of she's also doing same training and all. And she is able to achieve excellence in that particular sports. And India had a medal in that also. So that was a great example. She is one of the leading badminton player right now. Then, so many experience comes with that. That time they were under 18. So it was a youth Commonwealth Games. So we have a lot of experience with the athletics players of ours. Then we have a lot of experience with the gymnastic players also. Okay. One incident I know when I was working as a 2007 National Games at Guwahati, we come across one girl who is injured and is one of the medalist girl in Maharashtra, rhythmic gymnastic. And she unfortunately got injured. And after that, she underwent a ACL injury operation or surgery by Dr. Anand Joshi. And we do her rehab for around 8 to 9 months. And she come back to again in a squad of district level and state level. And upcoming 2010 games are coming in Commonwealth Games where gymnastics is including in the Commonwealth Games. And believe me, she is the one of the contestant for a medal from the India. And after around 12 years, we were having a 12th rank in Asian Championship because of that girl. And she played so well after the rehab and injury that she was the first in performance in amongst all that rhythmic girls. So she is also a medalist from there. She got a Shiva Chhatrapati Award also after this experience, and now she is one of the program program director in Sport Authority of India, and she now started his own gymnastic academy, and she is serving so many players, and her candidates or her athletes or her you can say participants are getting now medals for India and Maharashtra. If you come with cricket, many of the players I just told you about also my experience, whatever there. Okay. Yes. Yeah. And they were a bit of camp for us. Okay. We have a camp for them in this thing. And we come across with the many international players who are right now playing international cricket and IPL cricket. And they come across some injury. We did for them rehab, and they're performing well. Right now also cricket, I'm working with closely some international player who are representing Maharashtra and playing for India. And amongst that, they all also are doing well. Some of them are in, probables of the Indian A team also, in a junior level also and senior level also. They come across a lot of injuries, basically. Cricketing injury, you have a lot of, muscular injuries, basically. Or you can say a physical. Traumatic injury are very rarely because it's not so much contact game. But yes, definitely it's come across when you get any furious bouncer and he hits on the on a helmet or a shoulder, sometimes at the chest area level, and they got injured. And according to their injury, we gave a treatment to them and try to rehab them as faster as and get back to the normal again. Exactly. These are some from the cricket. Kabaddi, my experience is different. You have got very short time because after a match, we have a 1 day for a travel, and second day or third day, maybe we have a match. So getting them in a contact game, every player mostly get injured. Get back to the normal for the next game, it is really a difficult and a two activity for us, that getting them to the recovery process and get back him, because one of the important player, if you misses in the match, you can lose the match also, and you can lose the tournament also. So we try with the many other recovery treatments like game ready, or we have a game ready, or we have a recovery pump. We have some physiotherapy techniques, ice bath techniques, contrast bath techniques. Okay, therapeutic sports massage.
from that we try to get them as normal as back to the, you know, their performance, and they can available for the kabaddi, playing kabaddi matches in pro kabaddi. And we do get our help from our assistant physios, strength and conditioning coaches, then masseur, our managers, most importantly from our management, because they trust us and they tell us that, doc, you go ahead, whatever you want, we will provide you, do a good treatment or good recovery process for them and get back to them to the mat. So in this kabaddi matches, I work with many of the Arjuna awardee, some of the Padma Shri awardee also in there, some of Indian captains, ex-captain players also, and who are the leading players of a kabaddi in matches. Unfortunately, by ethics and confidentiality, I can't take the name, but definitely if you ask me individually, we can share their names with you. Absolutely, sir. I totally understand. Okay, but they if you see the Tamil Talaivar team, okay, and on that, but in camera, ethically, I don't think that when we treating, it is not an advertising platform for me. Yes. So as a by rule and regulation, I am not able to take their name, but definitely they all are elite player, and they are all, many of them are an Indian captain for a kabaddi, and many of them right now are in playing in an Indian team also. So this is my some experience in Asian Grampian. All also we come with across with very big names, like we work with PT Usha ma'am also as a coach and administration. We work with Anju George also. Then you can say many of them that time in 2010 and all, like who are played and got medals also for the India. We closely work with them for requirement as per their games. Fantastic. So, I will interrupt in between. We are getting questions from our audience, Sandeep sir. Sure, ma'am. Yeah. So, before we take Suvesh sir's question, I will like you to address the questions of our audience. Darshan has one question. Hi, sir. Myself being a marathon runner, I get very much concerned with the knee and calf muscle injuries. Any solution for that? Hi, Darshan. You have come up across a common problem which comes to a marathon runner, basically. If you run on the tar road, definitely your knee wear and tear is more, calf tightness is more and there. If I could, I know your age, then I can, you know, specifically let you know how can you manage. But definitely when you run marathon, half marathon or full marathon, more than cricket, you are on the toes over there. When you run, there a lot of activity happens at your knee level, and because of that, inside the joint, a lot of degeneration happens, and that's why you come across with a knee injuries and a calf injury. If you see from our hip to our toe, we are connected with one chain. It's called as a lower extremity chain. Which chain also connected with from your cervical, means from your neck to your buttocks also. So this goes in one sequential, mechanics, you can say, but more accurately works from your hip, that is a lumbar spine, to your knee. And if one structure is tight, you'll get problems in other structure. But when you run, your calf muscles is component of two muscles. One is a soleus, and one is your gastrocnemius. In soleus, there is one muscle which help us to get, you know, accelerated or run faster. And that's supported as a pumping muscle as a gastrocnemius. And they both muscles are cross to the knee joint. Okay. But soleus doesn't cross to knee joint. It is a downward muscle. And it gets, tired. And then you start with the calf pain, basically. So what happened in our regular training, gym training or running training, we train our calf muscles with different exercises, but we don't train our soleus muscle. So we have to be very keen also on the training of a soleus muscle, which is the main contractile muscle or main, you can say, pumping or helping muscle at the calf level when you are running a half marathon or a sprint or a full marathon. So that's why your calf get tight. And if your calf get tight,
it will be tired also early as compared to the others, and then you will get issues from your calf. So regular calf stretching exercises, regular soleus and calf muscle strengthening, that is gastrocnemius bone strengthening with the help of weights, TheraBands, Bosu ball, treadmill running or cycling kind of thing, or two raises, these are some exercises which you can do it, or special exercises for the soleus muscle that you can do it, and you can achieve your goals to run faster, or you want to run longer period for the 42 kilometers or 41 kilometers full marathon rather than the half marathon. This issue can be solved with the good training and a good periodization, I can say. Okay, sir. Yeah, I'm sure Darshan's question is addressed. There is one more question. Yes. What age physiotherapy is effective? Person who is diabetic, will calcium deficiency a cause for bone weakness? And finally, does physiotherapy has any solution for it? Absolutely right. I may I know whose name, who asked this question, any name of the person? So mobile's name is there. S7X. His name is not written. Unknown or unanonymous this is number, but Mr. Unknown, whoever asked question, is a very good question. First of all, I'll explain about your diabetic. What happens in diabetic? Your glucose level increases beyond the normal level because of the pancreatic problem or a pancreatic insufficiency to secrete this insulin. First of your question is whether physiotherapy will help you for a diabetic treatment or not. Yes, it absolutely help you. There are now specialized field also come, and exercises for diabetes also are there, or physiotherapy in diabetes also there. I am not exactly working in a diabetic field, but we do have some players who have a genuine diabetic problem from their childhood called as the juvenile diabetes, and they still play as a cricket also. And I can't take a name, but there is a one big player, or you can say a stalwart from India, who was a captain also, who got many awards and many victory for India. He is a juvenile diabetic. And for that also we help. In diabetic, what happened? When you exercise, your insulin increases, and that will help you to decrease your glucose level. Am I audible? Hello? Yes. I'm muted. Yeah. So what happened when you are diabetic, your glucose level is increases. If you exercise, your insulin level increases, and automatically your sugar start decreasing. So it gave you effect of a decreasing or normalize your sugar. Second, because of a diabetes or because of a long-standing diabetes, type 1 or type 2, there is a problem that your muscle get weak. Why muscle get weak? Because your metabolism got problematic. Glycogen and glucose processing is a problem in that particular thing. Hence, your nerves also get, हैम्पर्ड कॉल्ड. आपने बहुत बार सुना होगा कि कोई कोई बोलते हैं कि नर्व्स में प्रॉब्लम है या डायबिटिक न्यूरोपैथी है. तो इसका मतलब क्या होता है कि आपके नर्व्स में प्रॉब्लम होना शुरू हो जाते हैं, आपके नर्व्स वीक होना शुरू हो जाते हैं. नर्व्स क्यों वीक होते हैं? क्योंकि उनका वर्किंग विथ मसल है, वो हैम्पर होने लगता है या वीकनेस होने लगता है. तो स्पेसिफिक बहुत सारे डायबिटिक लोगों को पैर में रात को जलन होती है या झुंझुनापन होता है, जिसे हम ऐसे बोलते हैं कि थोड़ी मुंगी आ रही है पैर में, झंझनाहट हो रही है. तो उसमें यह होता है कि आपके नर्व्स को थोड़ा सा वीकनेस आने लगा है. And you started with the neuropathy, means pathological problems to the nerve, some abnormal problems to the nerve because of the increasing glucose level or a diabetic history from a long standing. So if your nerve gets slower or your nerve gets hyper, your muscle contraction gets abnormal. If your muscle contraction gets abnormal or some problem occurs with the normal mechanism for muscle getting exercises, when you will start get the pain. And as you start get the pain or you start get the weakness in that particular muscle, muscle tone start decrease. Muscle tone means जो एक muscle को contraction करने के लिए खुदा ने या human body ने naturally या फिर God ने जो God gifted एक tone दिया होता है, वो कम ज़्यादा होने लगता है. And then you start weakness. If you see many of the diabetic person who has a long standing diabetic, they are a flabby. And if you compare with the normal, they are toned muscle. So ये changes बहुत सारे होते हैं. और उसके वजह से आपको डायबिटीज के लोगों को एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है, ताकि आपका नॉर्मल मैकेनिज्म बना रहे, उसका मेंटेनेंस बना रहे, और आपको जो
अर्ली प्रॉब्लम्स आने वाले बिकॉज ऑफ अ डायबिटिक और जो कॉम्प्लिकेशंस आपको जल्दी आने वाले दैट विल बी गो अवे एज मच एज और यू नो दे विल कम लेट एज मच एज पॉसिबल टू यू इफ यू डू अ जिम ट्रेनिंग इफ यू डू एक्सरसाइजेस वॉकिंग और एक्सरसाइज विद अ फिजियोथेरेपी प्रोटोकॉल यू डेफिनेटली गेट बेनिफिटेड. सेकेंड क्वेश्चन इज यूर इज आई थिंक विटामिन D3 कैल्शियम एंड B12. Yes, definitely we are Indian population and are having a lot of insufficiency. Means हमें बहुत कमतरता है, हमें बहुत उसका क्या बोलते हैं losses है body में कि हमें vitamin D3 फिलहाल सही नहीं मिल रहा है, ना ही हमें B12 सही मिल रहा है, ना ही हमें calcium सही मिल रहा है हमारे खाने पीने से या जो हमारी lifestyle बनी है उसकी वजह से. तो हमें ये सप्लीमेंट थिंग्स लेने चाहिए और जिसके वजह से हमारे जो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म है वो बोन का जो डिजेनरेशन है जो डिजॉल्वनेस है और बोन की घनता जो मेंटेन रखता है या डेंसिटी जो बनता रहता है विटामिन D3 से वो अच्छी रहेगी. और विटामिन B12 तो इसके लिए जरूरी है क्योंकि जैसे हमें खाने की जरूरत है, हमें दाल रोटी या फिर जो भी खाना हम खाते हैं उसकी जरूरत है, वैसे B12 इज द फूड फॉर द नर्व्स. हमें जो 12 B12 1 से लेके बी कॉम्प्लेक्स में B12 में जरूरत रहते हैं उसमें से सबसे ज्यादा खाना जो नव का है वो B6 विटामिन है और विटामिन B12 है. तो ये B12 मिथाइल कोबाल्मिन है जो हमें हमारे जो इंटरनल ब्रेन कनेक्शन में जो सिग्नल पासेस होते हैं नर्व्स टू द स्पाइनल कॉर्ड एंड ब्रेन टू द स्पाइनल कॉर्ड वो नॉर्मलाइज करने के लिए या वो नॉर्मल रखने के लिए हमें बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं. इसीलिए अभी आप देखेंगे कि आप जब भी किसी डॉक्टर को मिलते हैं या फिर फिजिशियन को मिलते हैं तो वो आपके जरूर B12, D3, कैल्शियम, थायराइड प्रोफाइल ये करवाते हैं क्योंकि इसके वजह से आपका बोन का मैकेनिज्म स्केलेटल ग्रोथ जो आपके बोन की ग्रोथ होती है उसको हैम्पर करता है या उसको प्रॉब्लम में डालने के शुरू होता है जिसकी वजह से आपके बोन वीक होने लगते हैं. अगर आपके बोन वीक होने लगे तो जहाँ पे हमारे स्ट्रिंग यानी मसल्स लिगामेंट्स जो जॉइंट है एक बोन से या एक जॉइंट से लेके दूसरे जॉइंट तक वो वीक होने लगते हैं और वो अगर खिंचाव बढ़ गया तो वहां पे बोन ब्रेक भी हो सकता है, फ्रैक्चर भी हो सकते हैं ओल्ड एज पर्सन में या फिर जो ज्यादा ही ऑस्टियोपोरोटिक है जिनके बोन ज्यादा ही कमजोर है उसमें फ्रैक्चर्स वगैरह हो सकते हैं, स्ट्रेस फ्रैक्चर बोलते हैं वो हो सकते हैं और उसके वजह से आपको कोई कोई बीमारी का या फिर कोई फ्रैक्चर प्रॉब्लम का शिकार होना पड़ता है. इसलिए डायबिटिक पर्सन में तो मैं बोलूंगा रेगुलरली एक्सरसाइज करनी ही चाहिए. एक बार आप खाना नहीं खाएंगे तो भी चलेगा लेकिन आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए इसलिए कि आपकी शुगर लेवल रेगुलर रहे और मेंटेन रहे और आप ज्यादा अच्छा परफॉर्म करो आपके लाइफ में डेली एक्टिविटीज के लिए भी. सो आई थिंक मिस्टर अननोन के क्वेश्चन मैंने आंसर किया है मैम. इफ स्टिल ही हैज एनी क्वेश्चंस यू कैन आंसर आस्क मी. एब्सोल्युटली सर, आई थिंक इस क्वेश्चंस आई विल एड्रेस. Abhi, I'll take give the Suresh sir. I'll give the Suresh. Welcome. Welcome myself again. And I'll take Darshan ji, Mr. Darshan. In the end, sir, आपका questions शायद से clear नहीं है. तो I'll surely will give you and a chance like you can just ask your question to Dr. Sandeep in the end. Okay. So let's we'll start. We'll come up to the topic again. Sir, Dr. Sandeep sir. We have a question. We have a major question. People get confused about what is a rehab and what is a prehab. So, sir, can you? बहुत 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 अच्छा question है सुवेश जी आपका ये है क्योंकि हमारे physiotherapist भी जो है junior physiotherapist या भाई है जो और common public तो definitely ये दो word से confused होती है क्योंकि इसमें बहुत छोटा सा word है rehab and prehab. अगर yes. आप सिर्फ पी निकाल दो तो वो बन जाता है रिहैब और अगर आप पी ऐड कर दो तो वो बन जाता है रिहैब. ये पी बहुत गड़बड़ करवाता है. ओके तो मैं सिंपल टर्म में समझाता हूँ आपको कि हम लोग पहले समझते हैं रिहैब क्या है रिहैब और फिर ऐड करके प्रिहैब बताता हूँ मैं आपको. रिहैब जो हमारी एक इम्पॉर्टेंट ब्रांच का कंपोनेंट है फिजियोथेरेपी का जो इंजुरी के बाद में आता है जब कोई इंजुरी हो जाती है और उसको ट्रीटमेंट करवानी है. कोई भी अगर आपको फिजिकल मेडिकेशन वाली भी कोई प्रॉब्लम है जैसे कि जैसे अभी इन्होंने डायबिटिक बोला या फिर किसी किसी को पैरालिसिस हो जाता है या किसी को और कोई प्रॉब्लम होता है तो इसका जो मेडिकल ट्रीटमेंट करता है या उस इसका जो बेनिफिशियल ट्रीटमेंट करवाते आफ्टर हैम्परिंग और आफ्टर गेटिंग दैट प्रॉब्लम उसको बोलते हैं रिहैब. मीन्स आपको जो लाइफ हैम्पर हुई है नॉर्मलाइज स्टेट से
बिकॉज ऑफ दैट डिसीज और इंजुरी, उसको हम वापस उस नॉर्मलाइज स्टेट में करने के लिए हम जो भी उसकी ट्रीटमेंट करवाते हैं, जो भी पैथी से हम उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं, उसको रिहैब बोलते हैं। तो स्पोर्ट्स में ये बहुत स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग में ये वर्ड बहुत रेगुलरली और इजीली यूज किया जाता है कि यू आर ऑन द रिहैब प्रोटोकॉल और यू आर ऑन अ रिहैब। रिहैब मींस आफ्टर स्पेसिफिक इंजुरी और आफ्टर एनी इंजुरी यू आर पुट इट ऑन दैट थेरेपी रेजिम और अ थेरेपी प्रोटोकॉल ट्रीटमेंट दैट यू आर गोइंग टू कम बैक अगेन एज मच एज नॉर्मल टू वट एवर यू आर डूइंग बिफोर दैट इंजुरी इज कॉल्ड एज रिहैब। So hope I am audible and I am clear to everyone. Absolutely. Yes, sir. Yeah. So second is come as a prehab. So rehab से पहले P लगा देते, लेकिन ये P में बहुत बड़ा ये है, हम बोल सकते हैं इसमें lot of secrets are in that. बहुत बड़ा हम बोल सकते रहस्य है। तो ये pre का actually होता है protection. Protection. तो protection with rehab. तो इसमें क्या होता है कि हम लोग पहले इसको बहुत कॉमनली यूज करते थे स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग ट्रेनिंग में, जिम ट्रेनिंग में या फिजियोथेरेपी में, कॉल्ड एज अ कंडीशनिंग। मींस बिफोर डूइंग एनी एक्टिविटी और बिफोर डूइंग एनी स्पोर्टिंग एक्टिविटी और एक्सरसाइजिंग एक्टिविटी, यू आर स्टार्टिंग डूइंग यूर कंडीशनिंग। इसमें पहले क्या होता था कि सिर्फ आप वार्म अप करते थे, आपका हार्ट रेट बढ़ा लेते थे उस लेवल तक जहाँ पे आपको एक्टिविटी स्टार्ट करनी है, वो लेवल पे मसल को स्ट्रेच करते थे ताकि आपको परफॉर्मेंस अच्छा हो और कोई इंजुरी ना हो सके बिकॉज ऑफ एनी एब्रप्ट मूवमेंट या सडन मूवमेंट के वजह से, सडन जर्क के वजह से। तो हम लोग पहले करते थे कंडीशनिंग विद मेनी एक्सरसाइजेस लाइक एरोबिक एक्सरसाइज, काइंड ऑफ स्किपिंग, जॉगिंग, कैलिस्थेनिक एक्सरसाइजेस और डायनामिक वार्म अप एक्सरसाइजेस, एंड वी वर यूज टू डू अ कंडीशनिंग ऑफ दैट इंडिविजुअल और ऑफ दैट एथलीट टू गेट हिम इन द फेज ऑफ डूइंग रिक्वायरमेंट एक्टिविटी और स्किल एक्टिविटी फॉर दैट पर्टिकुलर स्पोर्ट्स। It's called as a conditioning. Now this conditioning word is replaced by prehab. Prehab means protective conditioning before the game or before starting with any difficult skills in a difficult games like a gymnastic or like a tennis or like a baseball or like a boxing or like a wrestling, which are the difficult games, or a football, where you required to get yourself conditioned or get yourself prepared to play that particular game or to play that particular activity or to play do that particular gym difficult activity for your enhancement of the performance. So this prehab comes now a very important role to make you fit or make you so strong to you can accept any challenges or any challenging activity or requirement of that particular sports for playing that particular game or sports. इसमें मैं example दे पाऊंगा कि हम लोग पहले cricket में या football में जो players होते हैं उनके conditioning या ये prehab means उनका pre-situation simulation या pre-playing fitness हम इतना करवा लेते हैं कि अगर उनको 100 kick भी ball को मारनी पड़ेगी तो भी उनको knee में injury या hamstring में injury या इसमें दूसरे part में injury नहीं होगी। कबड्डी के बारे में बोला जाए तो पूरा हमें प्री कंडीशनिंग उनका करना पड़ता है या प्रीहैब करना पड़ता है कि जाके उनको गर्दन से लेके एंकल तक कोई इंजुरी ना हो, और वो जो मैट पे खेला जाता है और जो मिट्टी में खेला जाता है वो अलग सरफेस है, तो उसके चैलेंजेस जो है मैट पे खेलने के वो इजीली वो प्लेयर कैन बी अचीव कर सकते हैं, ही कैन परफॉर्म वेल एंड फुल्ली विदाउट एनी इंजुरी और विदाउट एनी ट्रॉमा इन एक्चुअल गेम। क्योंकि बहुत सारे टाइम हम लोग एक्सीडेंट इंजुरी को हम लोग रोक नहीं सकते, जैसे कि कभी कभी गिर जाते हैं या धक्का मारा जाता है या सर लग जाता है किसी का, ये सारे एक्सीडेंटल इंजुरी है, वो हम लोग कोई भी मिनिमाइज नहीं कर सकते या रोक नहीं सकते। लेकिन यस, जो हैमस्ट्रिंग क्रैम्प है, हैमस्ट्रिंग पुल है, हैमस्ट्रिंग टियर होना है, काफ में क्रैम्प आते हैं, या बहुत सारी ऐसी स्टेमिना की प्रॉब्लम्स होती है कि जिसमें हम लोग ज्यादा देर तक नहीं खेल सकते, ये सारा कंडीशनिंग, ये कार्डियो रेस्पिरेटरी रिहैब प्रीहैब वी कैन डू इन द फेज ऑफ अ प्रीहैब। तो प्रीहैब पहले आता है बिफोर द इंजुरी और बिफोर डूइंग एनी एक्टिविटी विच इज रिक्वायरमेंट बाय द स्पोर्ट्स पर्टिकुलरली और गेम, और रिहैब जो भी होता है वो इंजुरी के बाद में आता है, जिसमें जैसे आप पहले प्रीहैब कंडीशन में थे या नॉर्मल कंडीशन में थे उसमें आपको वापस लाया जाता है प्रीहैब कंडीशन के लिए, and you can then after you do your rehab you can play again back or you can go to the return to sports criteria
and then you can play your games for in a competitive or a amateur level. आई एम वेरी श्योर के सबका जो डाउट था रिहैब एंड प्रीहैब के बारे में वो क्लियर है. जहां तक मैं जान पाया हूँ कि प्रीहैब ऐसी सिचुएशन आपके सामने क्रिएट करके लाइक वी ट्रेन आवरसेल्फ इन सच अ सिचुएशन कि जब गेम का जो टाइम आता है, जैसे कि जब हमारा रियल लाइफ में भी जैसे गेम का जब टाइम आता है, जैसे कोई इंसिडेंट हमारे साथ में होना होता है, तो दैट टाइम हमारा बॉडी वो शॉक को अब्सॉर्ब कर पाए. सो दैट इज द मेन पॉइंट के डॉक्टर संदीप जी का, जो मुझे काफी हद तक प्रभावित किया, क्योंकि एज अ मैं खुद भी किक बॉक्सर हूँ. एंड एज सर सेड के बॉक्सर्स को भी जैसे लाइक जो हार्ड कंडीशनिंग वर्कआउट करने पड़ते हैं, तो हमको भी जैसे कि वी हैव टू प्रिपेयर, बिकॉज किक बॉक्सिंग से तो पता ही लोगों को कि यू गो एंड यू फाइट विद समवन, तो वो टाइम पे आपकी बॉडी खुद से कंडीशन रहनी चाहिए. सो मेरा ये सजेशन है लोगों के लिए भी कि जैसे आप भी खुद एवरी डे यू आर फाइटिंग विद योर सेल्फ, तो आपको भी प्रीहैब और ये सब जो फिजिकल एक्सरसाइज जो थेरेपी है, ये आपको भी फॉलो करना चाहिए, ताकि आपका जो जो स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग है, जो आपका जो मसल्स है वो स्ट्रांग रहे कोई भी शॉक को अब्सॉर्ब करने के लिए. वेरी वेल सर. सर विल कम टू नेक्स्ट क्वेश्चन. सर सर प्रीहैबिलिटेशन फॉर सीनियर एथलीट्स, फॉर सीनियर एथलीट्स दोज हु आर पार्टिसिपेटिंग ओलंपिक्स और या फिर दोज हु आर लाइक सीनियर लाइक अबव 60 इयर्स. Yeah, yeah. I understand. Yeah. So, what do you suggest for what all exercises in prehabilitation you suggest for senior athletes? So. Definitely, Dr. Suresh, I will explain on this. First of all, the senior person is called as a master category. Are above the 35 years or a 40 years, they play for the Olympics called as a Masters Olympic or a Master Tournament. For that, so henceforth we will recognize them as a masters, not as a senior players or a senior this thing. So then this masters, one thing which I have also forget to explain you in that, it's now important that you have to go a pre-medical screening. See, there are two type of screening. One is a pre-medical screening and a pre-participation screening. Pre-medical screening was a part of a prehab previously, and pre-participation screening also a part of a screening where you also include your medical screening, physiotherapy screening, strength and conditioning screening called as a functional movement screening. Okay, any other screening like radiological or anything you require specifically there for that particular player or athlete, you do, and then you allow him to for the participation in that game. But now from 2020, it is mandatory and it is universally following now this way in a sport field of a world arena, you can say, or worldwide, that you have to undergo pre-medical screening for COVID-19. Okay, so this year onward, maybe in the month of August and all the gym and all the sports field, you can say, all the sports will requirement of that you should have a medical clearance certificate from your, it is for masters also, from your medical person who is a MBBS from the some criteria which is given by the government of India or a government medical department of government of India. You have to screen that we are not having or a carrier for the COVID-19, and then you can participate for that particular game or medical this thing activity for any games. So this is very important this year, specifically for 2020-2021, and they are almost approving this in all the field of sports. For masters, I will say that this is a mandatory, but pre-participation criteria also mandatory, where you have to undergo certain medical tests, certain physiotherapy tests, and certain strength and conditioning strength, where you get a clearance that yes, you are able to train yourself or get skillful yourself for particular sport in that much level. Like some people can start in a starting with the 50% of that particular game requirement. After a month or maybe after a 6-week activity and training, he can go to the 60% to 70% of that particular game. And maximum, he can go 80% to 85% of his requirement or requirement of that particular sport as per his individual, performance or capacity to exert himself against that load. Because what happened, we have certain problems started with the masters group
or a senior citizen group, like, you know, hypertension, sometimes some people has exercise induced asthma, or some people has a weak bones or something like that, getting some problem with the, you know, speed, agility, balance because of the vision activity or visual activity, or some hamperness like cervical spondylitis, or something comes across some problems with them. So pre-participation screening, pre-medical screening, okay, we call it as a musculoskeletal screening from the physiotherapist, where you get a clearance for your muscle and skeletal system is absolute normal and they can take a load which is required for sports. And important is functional movement screening with the strength and conditioning coaches or a trainer in a gym or a functional activity or a functional trainer at the ground. You can use that and get first of all your protocol or your status at the base level when you are starting, and you can challenge it with your 50% of load or 40% of load for the further 6 weeks or 4 weeks, and then you can enhance slowly for that particular realistic target what you want to achieve in that particular game. Okay, sorry. Great, sir. Great. I am sure, like, those who are like masters, their questions must have answered. And sir, we'll go for a next question. What are this is like personal question, I guess. Each and every person will be having this question from their heart. As in, what types of disorders can we prevent through sports prehab thing? So, by performing sports prehab, what kind of disorders can we prevent? Very good question. Who is asked this question? See, with the sports training, with the sports training and, you know, gym training or a kind of activity which you are try to get it from the recreational sports, in personal opinion, you can avoid almost, 90% of your problems, which is coming with the lifestyle. Okay. You can say unnatural lifestyle or a wrong lifestyle, or something because of the metabolic problem, or something because of the socio-psychological problem, psychological problem and physical problem. Yes, 10% I said, because some people, yes, definitely get some problem which is, you know, incurable, or which is come with the system, which is a genetic problems, or something which goes wrong with their, you know, physically genetics or mentally genetics, and which is kind of accidental. Avoid that problem, or we cannot prehab them, or we cannot rehab them. Some diseases which is fatal or, leading to the death. This some problem like must be known about the leukemia or thalassemia problems, which get because of the gene problems, okay, or some hereditary problems, which is unavoidable, this thing, which is cannot be, treated or get normalized with sports. But definitely the others which you have, like, decreasing bone mineral density, then increasing your stamina, increasing your agility, increasing your performance, increasing your coordination, increasing your own individual performance to achieve a realistic goal or achieve a medalistic performance for the particular game. This all problem mostly can be solved with the sports training and sport exercises or gym exercises or strength and conditioning exercises in day-to-day life to, solve that challenges which we have day-to-day life. जो हमें ऐसे लगते हैं कि हमारे डे टू डे लाइफ में भी पहले जो रहते हैं हम लोग बचपन में रहते हो तो 10 मंजिले भी चढ़ सकते उतर सकते इन अ रनिंग स्टाइल. थोड़ा बड़े हो जाते तो वो आ जाता है 8 या 7 पे. फिर उसके बाद जब हम अडल्ट हो जाते तो वो आता है 5 पे. जब हम मिडिल एज में आते हैं तो वो आ जाता है 4 पे. और जब हम ओल्ड होने लगते हैं तो ये 2 और 1 मंजिल पे आते हैं. तो ये सारे प्रॉब्लम्स को दूर रखने के लिए या लंबे करने के लिए अगर हम लोग स्पोर्ट्स ट्रेनिंग या कंडीशनिंग ट्रेनिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं डेली रेगुलर बेसिस पे, फिजियोथेरेपिस्ट की हेल्प, मेडिकल पर्सनल की हेल्प लेते हैं और हमें एज ऑप्टिमम लेवल पे फिट रखते हैं, तो डेफिनेटली वी आर अवे फ्रॉम द मेनी ऑफ द डिसीजेज, मेनी ऑफ द इंजुरीज. लाइक जैसे आप स्ट्रेंथ, अगर आप स्टेमिनिकली वर्क कर रहे हो, कार्डियो रेस्पिरेटरी वर्किंग ट्रेनिंग कर रहे हो, तो डेफिनेटली आप अस्थमा या उससे रिलेटेड जो COPD काइंड ऑफ डिसीज है उससे दूर रहोगे. आपका हार्ट सर्कुलेशन अच्छा रहेगा, आपका हाइपरटेंशन कम होने लगेगा. डेफिनेटली दिस फैक्टर विल डिक्रीज यूर कैलोरीज और डिसॉल्व यूर कैलोरीज, सो ऑटोमेटिकली योर ग्लूकोज लेवल विल बी नॉर्मल, यू आर अवे फ्रॉम द डायबिटीज. ओके, सो ये जो हमारे रोजमर्रा के जिंदगी में जो डिसीजेस है, इंजुरीज आती है, हमारा बैलेंस अच्छा रहता है, उसके से हम गिरते नहीं है,
या फिर कोई फ्रैक्चर्स, अगर हमारी बोन मिनरल डेंसिटी हुए तो कोई स्ट्रेस फ्रैक्चर या इंटरनल फ्रैक्चर्स हमें होते नहीं है, तो इसके वजह से हम लोग बहुत सारी बीमारियों को और इंजुरीज को दूर रख सकते हैं स्पोर्ट्स रनिंग से। एब्सोल्युटली सर, आई एम श्योर लाइक मेरे क्वेश्चन, मेरे आंसर तो मुझे मिल गए। एंड सर एक पर्सनल क्वेश्चन भी था सर, व्हाट इज योर पर्सनल स्पोर्ट, लाइक व्हाट इज योर पर्सनल फेवरेट स्पोर्ट? This is very, you know, very political question he is asking. Yes. Actually, I like all the sports because I'm a sports physiotherapist, and from my childhood I wanted to become, you know, a doctor in a sports. Unfortunately, we don't have a branches in India for a sports medicine. When I pass out in 2005, now we have branches come up with a good institute also in India. So I took a field which is always related to the sports. And that is a sports physiotherapy, because they come on field, they travel with the team, they're always with the team. And, you know, in human life, everybody or everyone wants to get, you know, challenges, to get, you know, that challenges or secrets to be, you know, achieve that goals, which is a very optimum level goal. So from childhood, I was a player. I had done my athletics also in a state level and national level, and a Khoko player for around 5 to 6 years. Continuously playing in a national game for Maharashtra since my under 14 or sub junior level. So I was always feeling that I should become some help or a doctor, and I become a sports physiotherapist. That my coach guided me that look, Sandeep, you are a good student, you are a very intelligent student. If you take medicine, you become a doctor, then we will get one doctor in our sports where we can, you know, हम हक से बुला सकते हैं उनको कि संदीप हमें ये प्रॉब्लम है, आप हमें ये ट्रीटमेंट करवा सकते हो क्या, या हम वी कैन कॉल हिम, यू नो, वेरी विद अ राइटफुली दैट कि वी हैव सम प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू स्पोर्ट्सिंग एक्टिविटी इन ऑल एंड वी गेट ट्रीटमेंट। और वैसे हुआ जब मैं 2005 में पास आउट हो गया था, 2008 तक गेम्स चल रहे थे, 2006 और 2007 में मैंने बहुत सारा ऐसा वर्क किया जो ऑन फील्ड वर्क था, एक्सपीरियंस कमाया, एंड आई वॉज द वन ऑफ द यंगेस्ट वर्किंग डॉक्टर और person in Commonwealth game who is selected in that squad from all over the India. And that time my age was around only 26 year old, but my post was around second in ranking in Commonwealth game. I was assistant project officer for dope and medical, and in 2010 I was a project officer, get promoted and become a project officer for dope and medical for Commonwealth games. But if you give me choosing, being so much of a close with the cricket since last 14 years, definitely my, you can say inclined towards in a cricket, because it's now a daily routine. And if I working with the football, gymnastic, or other games, maybe it become a choice. But by God grace, I got a chance in cricket, and that's my favorite sports nowadays. Absolutely, sir. Actually, my intent is towards cricket as well. But professionally, I'm a kickboxer, because I thought it is actually providing me all the training and completely like giving me complete training of my each and every part of the body. Sir, last question. What all sports can a common man play in day-to-day life? As in, we know. Everyone must have played gully cricket. Exactly. What kind of sport an individual can play in a daily life? A very tricky question, Dr. Suresh, you ask me, because you know you can play all the sports basically if you want to play on a recreational level. But the important thing is that you should get fit or you should get skillful that much, so you can easily play that particular game, which is with the requirements of that particular game, like badminton. You can play, a small seven-a-side football also. You can play some kind of, you know, games which is like a basketball, handball. This game also you can play, which give you the physical challenges also to increase your stamina, increase your ability to the play. But again, I'm saying it should be in your ability, where you will not get more injury physically, mentally also, that is because socially, because किसी लोगों को ऐसा डिप्रेशन आता है कि अरे मैं दूसरे मेरे सेम एज के लेकिन मैं खेल नहीं पा रहा हूँ, तो वो मेंटली, फिजियोलॉजिकली एंड सोशली यू शुड बी एबल टू प्ले दैट गेम. आपको कहीं ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं ये नहीं खेल सकता, तो उसके लिए आपकी कैपेसिटी और एबिलिटी आपको बढ़ानी चाहिए कि वो जो गेम्स के चैलेंजेस है वो आप इजिली हैंडल कर सको और आपका परफॉर्मेंस मैक्सिमाइज कर सको. बहुत बार क्या होता है सुरेश जी कि
इंजुरीज ज्यादा तो जो वेल ट्रेन्ड लोग हैं या जो बच्चे हैं अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18 में कम होते हैं, या फिर जो ओपन ग्रुप है एक 25 टू 30 इयर्स के लिए या 35 इयर्स तक कम होते हैं। जैसे आप 35 इंक्रीज करने लगते हो या 30 के बाद इंक्रीज करने लगते हैं, यू स्टार्ट लिटिल बिट डिजेनरेशन टाइप ऑफ अ बॉडी और आपका डिजेनरेशन शुरू हो जाता है। इस टाइम पे आपको इंजुरी होने के चांसेस ज्यादा होते हैं जबकि आप छोटे हो। आपको छोटे बच्चों में या आपको यंग इसमें कोई किसी को ऐसा नहीं लगेगा कि एक्सरसाइज इंड्यूस अस्थमा है या हार्ट अटैक हो गया है या कोई बहुत बड़ा ऐसा प्रॉब्लम आ गया कि जिसके वजह से कैनॉट प्ले। ये सारा ओल्ड एज में मास्टर्स में हो सकता है 35 में, क्योंकि गेम की रिक्वायरमेंट वही है जो बच्चों में भी है अंडर 14, अंडर 16, 18 में जो वही है, वही रिक्वायरमेंट गेम्स की है जो हमें रिक्रिएशनल गेम जो खेलने वाले हैं या अम्यूचर गेम जो खेलने वाले हैं जो 30, 32, 35 ईयर्स ओल्ड से भी अबव है, लेकिन 40, 45 ईयर्स इन पुणे आई नो देर आर अ क्लब व्हिच प्ले द वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, सम डॉजबॉल ऑल्सो विद द यंग सॉरी सीनियर सिटीजन हु आर अबव 16 ऑल, दे प्ले ऑल्सो बैडमिंटन, दे प्ले अदर गेम्स टू मेक कीप देम फिट, बट द गेम रिक्वायरमेंट्स और गेम चैलेंजर आर सेम एज वॉट एवर फॉर द 14 ईयर बॉय और 8 ईयर बॉयज, सेम फॉर द 16 ईयर पर्सन ऑल्सो, एंड वेन यू आर नॉट एबल टू हैंडल दैट चैलेंज यू कम अक्रॉस विद एन इंजुरी और यू कम अक्रॉस विद सम प्रॉब्लम एंड यू से बिकॉज ऑफ प्लेइंग ऑफ दैट पर्टिकुलर गेम आई इंजर्ड, बट वी आर द पर्सन हु आर नॉट एबल टू हैंडल द चैलेंज और मैच आर फिजिकल एंड साइकोलॉजिकल कैपेसिटी टू प्ले और हैंडल दैट गेम एंड दैट्स वाई वी गेट इंजर्ड। सो हमें हमारी तबियत देख के, हमें हमारी एबिलिटी देख के ऐसा गेम चूज करना चाहिए कि जिसे हम इजिली खेल सकते और हमारा फिजिकल स्टेमिना, फिजिकल रिक्वायरमेंट, फिजिकल एनहांसमेंट, फिजिकल फिटनेस हम एनहांस कर सकते, इम्प्रूव कर सकते, बड़ा कर सकते, ताकि हम और कोई दूसरा गेम खेल सके जो हम नॉर्मल लाइफ में रिक्रिएशनल या एमेच्योर लेवल पे खेल सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ बहुत सारे मैराथन्स में, हाफ मैराथन में या 10 किलोमीटर मैराथन में 5 किलोमीटर सीनियर सिटीजन भी भागते हैं, या फिर 80 ईयर्स है कोई, 90 ईयर्स है, वो लोग भी चलते हैं भागते हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि वो उनके मैच करते हैं उनके कैपेसिटी के। 90 ईयर्स इन पर्सन विल नॉट रन एज फास्टर एज डॉक्टर सुरेश और मी रन, बट डेफिनेटली ही विल जॉग, ओके, बट ही विल कंप्लीट दिस थिंग, मींस ही इज चैलेंजिंग हिज हार्ट एंड द अदर सिस्टम ऑफ द बॉडी इन हिज कैपेसिटी सो ही कैन कंप्लीट द रेस, ओके। अननेसेसरली आपको कॉम्पीट करके किसी और को, जब आप 60s में, 70s में, 80s में है, आपको कोई डेंजरस या खतरे को मोल लेना नहीं है जो आपको किसी अनवांटेड कंडीशन में या अनएबनॉर्मल कंडीशन में लेके आपको लैंड अप करे कि आप कोई गेम ना खेल सके। तो मेरा कहना यह है कि आप किसी अच्छे पर्सन से मिलके, जो स्पोर्ट्स फिटनेस ट्रेनर है या स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट है या एक्सपर्ट है स्पोर्ट्स फील्ड में, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि सब जगह पे हमारे जैसे एक्सपर्ट या आपको ये मिलेंगे, लेकिन उसमें भी जो अच्छे हैं, जो आपको अच्छी तरह से जानते कि आप ये और रेगुलर ट्रेनिंग आपसे करवा सकते हैं या रेगुलर आपका मेंटेनेंस चेक कर सकते हैं और आपका परफॉर्मेंस एनहांस करने में आपको मदद कर सकते हैं, उनसे मिलिए, आपका प्री स्क्रीनिंग, प्री पार्टिसिपेशन स्क्रीनिंग, मेडिकल स्क्रीनिंग करवा लीजिए। उसके इससे जो प्रोटोकॉल आता है, उसके से जो हमें एक चार्ट मिलेगा जिससे हम रोज फॉलो करके या रेगुलरली फॉलो करके हमारी फिजिकल कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं और देन वी कैन प्ले वॉट एवर गेम यू लाइक, यू वॉन्ट टू प्ले दैट। मैंने ये भी देखा है कि 60 साल के हमारे जो मास्टर्स प्लेयर्स है जो हमारे एसोसिएशन में रहते हैं, वो भी क्रिकेट खेलते हैं और हमारे अंडर 14 के बॉयज भी क्रिकेट खेलते हैं, बट दे मैचेस द रिक्वायरमेंट ऑफ द गेम। 60% वाले ग्राउंड में भागते नहीं, वो चल के बॉल फेंकते, लेकिन दे डू गुड फील्डिंग्स ऑल्सो एंड दे गुड रन ऑल्सो एंड दे गुड डू बैटिंग एंड बॉलिंग ऑल्सो। सो दिस इज फॉर द ऑल मास्टर्स प्लेयर्स एंड एवरी बडी हु कैन वॉन्ट टू प्ले एनी नॉर्मलाइज गेम इन डे टू डे लाइफ। यस सर, नाउ वी विल बी अनम्यूटिंग अ फ्यू ऑफ आवर पार्टिसिपेंट्स सर। They have questions for you, so I would like Miss Neha, please. Can you just unmute? Yes. So I'll unmute Hari Govind ji, CA Hari Govind ji. He has 2-3 questions he has raised in hand also. Sure, sure. Sir, मैं आपको unmute की रही हूँ. Hello, मेरा आवाज़ आ रहा है? हाँ जी, नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार. नमस्कार सर. सबसे पहले तो मेरा बाबूजी के चरणों में प्रणाम, उत्तम भाई साहब को नमस्कार और रिया बेटे को, और संदीप जी को कहूंगा कि फिजियोथेरेपिस्ट जो है
वो लिमिटेड स्कोप था, आज आपने बताया कि रियली फिजियो क्या है और थेरेपी क्या है, इसके लिए बहुत धन्यवाद। और इतना डिप पे है, और मैं उपाका में ही आप जैसे लोगों का वहां पर भविष्य और उपाका के जो स्टूडेंट है उनका भविष्य, ये स्पोर्ट्स जो बना है सेंटर अपने आप में अनोखा है, जो आप जैसे लोगों के उसमें बहुत आगे बढ़ेगा। मेरा प्रश्न ये है कि मुझे जैसे अभी कुछ महीनों से मसल कॉन्ट्रैक्टिंग या डायबिटिक भी हूँ और शोल्डर में फ्रोजन का जैसा लग रहा है, एक इलेक्ट्रिक शॉक के जैसा लग रहा है नाइट में, मुझे जरा होते ही, और लेफ्ट लेग में मुझे थोड़ा हिप के नीचे में थोड़ा पेन लग रहा है, यानी लेफ्ट और राइट का कॉम्बिनेशन। तो मैं ऐसे लगता हूँ कि बोन में कहीं डिफिशियंसी हुआ क्या है। अभी मैं डॉक्टर को चेक कराने की सोच रहा था, तो मुझे क्या करना चाहिए? किसी दोस्त ने बताया कि पहले एक्सरे कराओ, सो योर सजेशन सर। हाँ सर, हमें एक तो क्या होता है, बहुत सारे लोग मिलते हैं तो बहुत सारे सजेशन देते हैं, लेकिन मैं बताऊंगा कि सर आपको एक मेडिकल पर्सन से मिलना चाहिए, जो अगर स्पेशलाइजेशन इन डायबिटिक है तो बहुत अच्छा है, और आपको एक फिजियोथेरेपिस्ट से भी मिलना चाहिए कि जो आपको अच्छी ट्रीटमेंट बताए। आपकी जो तकलीफ हो रही है उसमें दो पार्ट है, एक तो थोड़ा सा बोन का भी रिलेटेड प्रॉब्लम है, और जो आपको इलेक्ट्रिक करंट जैसे लगता है वो नर्व का प्रॉब्लम है। हमें जब भी हमें कोनी पे वगैरह मार लगती है तो हम झटके जैसे हो जाता है, वैसे ही आपके शोल्डर में हो रहा है। और जब डायबिटिक्स होते हैं, अगर आप 10 में 10 लोग पकड़ेंगे और 100 लोग पकड़ेंगे, तो उसमें से 80 लोग को या 80% लोगों को फ्रोजन शोल्डर की तकलीफ होती है। ये इसलिए होती है कि आपकी शुगर लेवल बढ़ती है, और आपके शोल्डर का जो कैप्सूल रहता है, जो लिगामेंट रहता है, वो टाइट बन जाता है, थोड़ा टाइट होने लगता है, बिकॉज ऑफ दैट मॉइस्चर डिजॉल्विंग। तो वो मॉइस्चर बना के उसको फिर से रिटर्न लाके उसको एक्टिव करने के लिए आपको फिजियोथेरेपिस्ट कुछ एक्सरसाइज बताएंगे, और आपको मेडिकल पर्सन से इसलिए मानना चाहिए कि आपकी शुगर नॉर्मलाइज रखने में वो मदद करेंगे। जो आपको तकलीफ हो रही है उसको लोअर क्रॉस सिंड्रोम बोलते हैं, जो क्रॉस क्रॉस है, जैसे शोल्डर में भी हो रहा है और अपोजिट हिप में भी हो रहा है, तो इसका कुछ कनेक्शन है क्या देखना पड़ेगा हमें, और उसके हिसाब से आपको वो एक्सरसाइज देंगे। आपका हिप का प्रॉब्लम है डेफिनेटली बैक से और हिप से रिलेटेड है, और आपका शोल्डर का जो प्रॉब्लम है वो शोल्डर जॉइंट से और आपके नेक से रिलेटेड है, तो वो दोनों चेक करके आपको फिर जो भी ट्रीटमेंट है वो करवाएंगे। और मुझे लगता है कि आप मेडिकल पर्सन के से मिलके ही आप एक्सरे वगैरह करिए, आप ऑर्थो डायबिटीज डायबिटोलॉजिस्ट एंड फिजियोथेरेपिस्ट, ये तीन को मिलके आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है सर। बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद सर। मैं अभी जो एक मुझे सजेस्ट किया था, यहाँ पर बहुत फेमस डॉक्टर है, तो उनसे बोला था कि शोल्डर में कोई इंजेक्शन देंगे, तो मुझे एक्सरसाइज और वॉकिंग करना ज्यादा जरूरी है न कि यह इंजेक्शन जाना? सर मैं आपको इंजेक्शन लेने के लिए मैं सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि बहुत बार इंजेक्शन में स्टीरॉइड यूज करते हैं, और डायबिटिक पर्सन में स्टीरॉइड यूज करना अच्छा नहीं होता है, क्योंकि उसके वजह से थोड़ा सा रिएक्शन आ सकता है या कोई कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, उसके वजह से उस पार्ट में इन्फेक्शन हो सकता है। तो मैं आपको ये नहीं करूंगा कि आप इंजेक्शन लीजिए, बल्कि आपका प्रॉब्लम बिना इंजेक्शन के ठीक हो सकता है। आपको एक्सरसाइज करनी है, भले वो प्रॉब्लम 3 महीने के बाद ठीक हो जाएगा, डायबिटिक फ्रोजन शोल्डर ठीक होने में कम से कम 3 महीने लगते हैं, 3 महीने में हो सकता है, लेकिन इंजेक्शन से भी ऐसा नहीं है। इंजेक्शन से आपका दर्द कम होगा, लेकिन आपको जो रेंज चाहिए, आपको जो फुल एक्सरसाइज शोल्डर के होने चाहिए, जैसे ऐसे वगैरह पूरा रेंज में, वो नहीं हो पाएगा। तो उसमें क्या होगा कि आपका थोड़ा नुकसान है, और मैं एडवाइस नहीं करता अपने कोई भी पेशेंट के लिए, इवन मैं आई विल नॉट एडवाइस फॉर माय एथलीट आल्सो टू अंडरगो एनी इंजेक्शन थेरेपी। हाँ, जहाँ पे कंटिन्यूस 24 घंटे आपको पेन होता है, उसमें पेन मॉड्यूलेशन थेरेपी बोलते हैं, जिसमें स्टीरॉइड नहीं होता है सर, जो पेन को बंद करता है, ऐसी एक दवाई रहती है, ओके, और वो पेन बंद करने वाली दवाई देते हैं, जिसका इफेक्ट 1 महीने के लिए 2 महीने के लिए 3 महीने के लिए रहता है, दैट इज कॉल्ड एज अ रूट ब्लॉक थेरेपी। वो आपके स्पाइन के पास जो भी उसका कनेक्शन सेंटर है वहां दिया जाता है, और उससे वो पेन के जो ऊपर से ब्रेन से या स्पाइन से जो सिग्नल्स आते हैं उनको रोका जाता है। और ये पेन थेरेपिस्ट मीन्स पेन थेरेपिस्ट भी अलग होते हैं, पेन कम करने वाले डॉक्टर, इनको मोस्टली ये एनेस्थेलॉजी से डिपार्टमेंट रहते हैं, और इनका अलग ये रहता है कि वो सिर्फ पेन इंजेक्शन ही देते हैं या पेन थेरेपी इंजेक्शन देते हैं। तो उनसे ही आप लीजिए, अगर आपको इंजेक्शन थेरेपी करवानी है, कोई ऐसे डॉक्टर से मत लीजिए कि जो रेगुलर जनरल प्रैक्टिशनर कर रहा है या डायबिटीज का डॉक्टर है, उनसे नहीं, इनके एक्सपर्ट होते हैं सर, और उनके प्रोफाइल में मेंटेन रहता है कि ओनली पेन इंजेक्शन थेरेपी और पेन मॉड्यूलेशन थेरेपी, और अगर आप वो लेंगे तो आपका पेन कम हो जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम कम्प्लीटली सॉल्व नहीं होगी। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि आप एक्सरसाइज से ट्राई कीजिए और डायबिटीज आपका कंट्रोल रखिए, आपके दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा सर। मैंने बहुत सारे ऐसे पेशेंट देखे हैं जो रेगुलर हमारे ट्रीटमेंट में या क्लिनिक में आते हैं और वो ठीक होते हैं, लेकिन 3 से 6 महीने किसी भी डायबिटिक पर्सन को लगता है।
So walking, walking and exercise will be a solution. Yes, walking, shoulder exercises, exercises and back specific exercises, जिसमें core stability और strengthening आती है, वो सारे एक्सरसाइज से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे. शोल्डर के लिए आपको रेंज ऑफ मोशन एक्सरसाइज, मोबिलिटी शोल्डर एक्सरसाइज बोलते हैं, वो करवाना जरूरी है. और कोई भी शॉर्ट सॉल्यूशन लेके आपको ना शॉर्ट टाइम के लिए फर्क पड़ेगा. तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि इंजेक्शन से आपको इमीडिएट, जो प्रोसेस है 3 से 6 महीने के लिए वो आप करके जाइए, आपको कंप्लीट रेमेडी मिलेगी. और फ्रोजन शोल्डर पूरा ठीक होता है, उसमें कोई भी ये नहीं रहती है, डिसेबिलिटी नहीं, वो कंप्लीट ठीक हो जाता है. लेकिन इसके लिए 3 से 6 महीने लगते ही लगते हैं. मेरा भाई साहब का भी अभी दर्शन हुआ था, मैं उनके भी चरणों में प्रणाम करता हूँ. भाई साहब, उत्तम भाई साहब, आपके भी चरणों में प्रणाम. हाँ, नमस्ते नमस्ते. नमस्कार, धन्यवाद भाई साहब, धन्यवाद. थैंक यू जी. अभी जो सर ने ट्रीटमेंट बताया, संदीप जी ने ट्रीटमेंट बताया, सुरेश सर आप बता सकते हैं, वो हम हमारे सेंटर में, योपाता स्पोर्ट्स सेंटर में, वो ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, रखेंगे हम, किस तरीके से वो पेशेंट्स हेल्प करेंगे स्पोर्ट्स रिहैबिलिटेशन में हमारे सेंटर में? जैसे हाँ, जैसे डॉक्टर संदीप ने जिस तरीके से एक्सप्लेन किया कि अननेसेसरी, जैसे कि डायबिटीज के पेशेंट है या फिर कोई भी ऐसे इंजरी के जो पेशेंट है, जो मतलब एक प्री इलनेस से जो बिलोंग करते हैं, तो उनको जनरली कभी कभी ऐसा होता है कि बाम भी उन्हें रिएक्ट कर जाता है. जैसे नॉर्मल जो मेंथॉल बाम होती है वो भी आपको रिएक्ट कर जाता है. तो ये सबसे जो रिएक्शन से और ये सबसे बचने के लिए हमारे जो सेंटर में जो थेरेपीज अवेलेबल है, जैसे कि फिजियोथेरेपी हो गया, फिजिकल एक्सरसाइज थेरेपी हो गया, देन वी हैव वेरियस लाइक जैसे प्रीहैब थेरेपीज हो गया. तो इससे क्या होगा कि जो भी आपकी जो इंजरीज है, जैसे कि फ्रोजन शोल्डर हो गया, सर्वाइकल स्पॉट, then you have like slip disc ho gaya, bulge disc ho gaya. So like we have various facilities at our center, jo hum agar injury ho gaya hai, jaise aapko koi illness ho gayi hai, usko recover karne mein hum log usko help karte hai. Like we have cured 100% tak jo patient ko jo pain tha, without single medicine, without single injection. So we have such type of facilities available at our center, jo ki naturally proven hai, naturally we cure that thing. Other than going for an surgical part, हम लोग पूरी तरह से naturally उसे ठीक करने में सक्षम है. तो surely sir, आप अगर कोई ऐसा injury होता है, तो you can definitely come to the center as well for your complete treatment and your complete, इससे diabetes भी और जो blood pressure और anxiety है वो भी कम होने में help होता है और fast result लेता है और lifetime result. Absolutely, absolutely. So yes, sir, we will be treating all this at Yopaka Sports Center, जो आबू रोड राजस्थान में situated है. We will be doing all these treatments. एक राम का बहुत बढ़िया question था. मैं राम को अनम्यूट करती हूँ. ये question सारे IT professional, सारे chartered accountants हमारे जो हैं, हम सबकी दिक्कत है, क्योंकि हम सब office में बैठ के दिन भर काम करते हैं. जी राम, आप ही खुद बताइए आपका question. हाँ जी सर, नमस्कार. मेरा क्वेश्चन ये है कि माय जॉब मेक्स मी सिट फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ आवर्स, लाइक आई विल हैव टू सिट फॉर क्लोज टू 8 hours a day, 10 hours a day इन अ चेयर. सो इस कारण से मेरे को लोअर बैक में बहुत पेन होता है सर. आर देयर एनी सिंपल लाइक एक्सरसाइजेस आई कैन डू टू रिड्यूस द पेन? व्हाट इज द वे फॉरवर्ड सर? थैंक यू सर. वेरी गुड क्वेश्चन राम जी. आप एक तो ये क्वेश्चन बहुत कॉमनली सबके का ही क्वेश्चन है, including mine also. Sometime also we travels and we were in a 10 hours of a travel when we travel, you know, internationally or abroad, and we get this kind of problem. But there are remedies also, like, you know, what happened that when we are young kids and all, we are always moving, and God also make us for moving, but we are the person who always try to sit and get our work done. First of all, Ramji, can you hear me, Ramji? Yes, sir. Yes, sir, I can. Yeah. So Ramji, what happened that we humans are not actually made for get a weight bearing on our spine. It should be go on our buttocks and thigh. And when we walk, it should be go on our legs or a foot. Okay. But when we are working, our style is that most of the time we get a flexion, means we get a weight bearing, which has to be at the groin area or at the buttock area, which comes and, you know, stuck at your lumbar area, जहाँ पे हम बोलते हैं कि lower back है, वहाँ पे वो वजन आना शुरू हो जाता है. जैसे कि कभी कभी आप erect 90 degrees में नहीं बैठते हैं और आप थोड़ा slide होके बैठते हैं या थोड़ा सा turn होके बैठते हैं. कभी आपके जो chair होते हैं उसके ऊपर हाथ रख के rails करके बैठते हैं. कभी कभी computer का screen ऊपर नीचे हो जाता है, तो accordingly कभी file में sign करने के हो गया,
या लीनिंग फॉरवर्ड फॉर दैट पर्टिकुलर. आप जब लीन होते हैं, अभी भी अगर आप बैठे हैं तो आप लीन होके देखेंगे तो आपका वेट है ना वो आपको लगेगा कि इन बिटवीन द स्पाइन कहाँ पे आ रहा है और पूरा बाकी का वेट जो है ना वो आपका थाइस के ऊपर जा रहा है. जहाँ पे हम बैठ रहे हैं वहां पे आप देखोगे नीचे पे जहाँ पे आपको थोड़ा सा बोन का पोर्शन भी टच होगा चेयर को वहां पे लगता है. जब हम कोई हार्ड सर्फेस पे बैठते हैं, हार्ड सर्फेस पे बैठते हैं, वैसे न्यूटन्स लॉ जो है थर्ड न्यूटन का, एवरी एक्शन हैज सेम इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन फोर्स. उसकी वजह से हमें वो चुभने लगता है. जैसे अगर आप किसी वुडन चेयर पे बैठ रहे हो, प्लास्टिक चेयर पे बैठ रहे हो, तो वो चुभता है और हम हमारी पोजीशंस बदलना शुरू करते, भले वो एक घंटे के बाद, दो घंटे के बाद, लेकिन बदलते. जब हम कुशन चेयर पे, वेल कुशन चेयर, फोम चेयर पे, तो वो पेन या वो फिनोमेना होता नहीं है. तो वी आर इन द सेम पोजिशन फॉर अराउंड 3-4 आवर्स टिल आर गेट लंच टाइम और टिल वी गेट एनी यू नो टॉयलेट एक्टिविटीज और वी गो फॉर यू नो यूरिनेशन, सम फोन कॉल कम्स और समथिंग हैपेंस दैट यू चेंज यूर पोजिशन. अदरवाइज यू आर इन अ concentratingly doing that particular leaning activity or back forwarding activity with your computer or with your you know work of filing. So that time the muscle which hold it or the back, called as a postural muscle or a back holding muscle, which is the backside of the muscle, they get tired because of the, they have to hold the back or hold the body against the gravity and they will not fall forward. Okay, अगर हमें उन्होंने सपोर्ट नहीं किया तो हम लोग आगे गिर जाएंगे और आगे हमें स्पाइन की इंजरी हो सकती है. इसमें क्या होता है, वो तो स्ट्रांग होते हैं, वो तो कड़क होते हैं, बिकॉज ड्यूरेशन ज्यादा है और होल्ड करना है तो वो टाइट होने शुरू हो जाते हैं. बट हमारे पेट के जो मसल्स है, आप सब लोग देखेंगे, अगर आप पेट के मसल्स को हाथ लगाएंगे तो उतने कड़क नहीं है, टाइट नहीं है, क्योंकि वो शॉर्ट होते हैं और जैसे हम आगे लीन होकर बैठते हैं तो वो शॉर्टन पोजिशन होने की वजह से अपना जो रेगुलर स्ट्रेंथ है वो खो देता है. और डे बाय डे जो हम लोग बैठने से काम करते हैं उससे टोन कम होता है उसका, उसका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करने की जो प्रोसेस होती है वो स्लो हो जाती है, ऑटोमेटिकली वो लूज पड़ते हैं. जैसे कि आप पहले एक्सरसाइज करते होंगे, आप में से बहुत सारे लोग बाइसेप आपके अगर आपके देखेंगे हम तो आप एक्सरसाइज करते हो तो टोन लगते हैं अच्छे बाइसेप, हम बोलते हैं उसको डोले शोले लगते हैं. ओके, और जब हम एक्सरसाइज नहीं करते तो वो बहुत ऐसे थुलथुले और फ्लैबी हो जाते हैं. क्यों? क्योंकि हम एक्सरसाइज, हाँ, फ्लैबी होते हैं तो हम लोग वो उसमें टोन नहीं करते, तो बोलते हैं यार मेरा ये ना बाइसेप बहुत फ्लैबी हो गया, इसको कुछ एक्सरसाइज करवाना चाहिए. लेडीज में ये प्रॉब्लम प्री प्रेगनेंसी ज्यादा होती है. इवन पेट की प्रॉब्लम भी हमारे वैसे कि वो मसल्स टोन खो देते हैं और फ्लैबी बन जाते हैं. तो जो वो सपोर्ट करते हैं स्पाइन को, जिसकी वजह से आपका स्पाइन नॉर्मल पोजिशन में या इरेक्ट पोजिशन में रह के आपका जो वेट है वो आपके बटक्स पे जाके ग्राउंड रिएक्शन फोर्स में जाता है और न्यूट्रल हो जाता है, वो नहीं हो पाता है. और इसके वजह से आपको ये बैक पेन की दिक्कत या ये बैक पेन की प्रॉब्लम होते है. इसके लिए एक तो आपको आपका पोस्चर ठीक रखना चाहिए, आपका चेयर ठीक रखना चाहिए, जिसमें आपको रिएक्शन फोर्स मिले, रिटर्न हो कि हाँ अभी मुझे चुभ रहा है, दुख रहा है, तो मैं अपना पोस्चर चेंज करूँ या मैं एक 5 मिनट के लिए उठ जाऊँ, मैं एक चक्कर मार के फिर से बैठ जाऊँ, या फिर थोड़े एक्सरसाइजेस जो हम चेयर में भी कर सकते, जैसे टर्निंग अराउंड द चेयर. ओके, थोड़ा सा थोरासिक पोर्शन को, मीन्स हमारे जो चॉइस पोर्शन है अपर बैक है, उसको टर्न करके या स्ट्रेच करके एक्सरसाइजेस, थोड़े से कोर स्टेबिलिटी के एक्सरसाइज, जो नाभि अंदर खींच के आप करेंगे तो एब्डोमिन के मसल के टोनिंग भी होती है. जैसे कपालभाति में बहुत सारे बार करते हैं योगा में एक्सरसाइज में, उस टाइप का एक्सरसाइजेस, आपके बैक मसल को थोड़ा का स्ट्रेच. और जैसे कि आर्च होता है, हम लोग कैट एंड कैमल एक्सरसाइज बोलते हैं, जिसमें हम आर्चिंग करते हैं ऐसे कैट एंड कैमल टाइप के, वो एक्सरसाइज करके थोड़ा सा आप खड़े रह के अपर स्ट्रेच जो करते हैं, जिसको योगा में ताड़ासन भी कहा जाता है, ऐसे अपर स्ट्रेच करके आप ये मसल को उसके नॉर्मल पोजीशन में और स्ट्रेंथ कंडीशन में लॉन्ग टाइम रख सकते हो, तो आपका ये बैक पेन भी चला जाता है. अगर डेफिनेटली अगर आपको क्रॉनिक बैक पेन है तो आप एक फिजियो से या मेडिकल पर्सन से या स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच से मिलके आपके जो भी प्रॉब्लम्स हो डिस्कस करके आपके लिए इंडिविजुअलाइज कस्टमाइज प्रोग्राम बना लीजिए और वो एक्सरसाइज कीजिए. उसमें 10 एक्सरसाइज भी रह सकती है, 5 भी रह सकती है और 20 भी रह सकते हैं. इंटरनेट पे या गूगल पे बहुत सारे एक्सरसाइज अवेलेबल है, लेकिन सर उसमें क्या होता है, बहुत सारे डायग्राम्स अवेलेबल रहते हैं या करने के वीडियोज रहते हैं, लेकिन टेक्निक नहीं रहती. जब आप कर रहे हो तो आपको देखने वाला, आपको ऑब्जर्वेशन करने वाला भी कोई होना चाहिए, या आप आपके खुद वीडियोज बनाओ और देखो कि आप कहीं गलत हो या कहीं रॉन्ग जा रहे हो, और वो करेक्ट करके आप आपके जो पोस्चर है उसको एब्सोल्युटली एज नॉर्मल एज बैक टू 10 years या 20 years, जो भी आपकी एज अभी है उतना आप ला सकते हो, एंड देन योर ऑल प्रॉब्लम्स कैन बी सॉल्व. बैक पेन में कहा जाए तो ये स्ट्रेचिंग और ये अदर एक्सरसाइजेस जो है वो करने चाहिए, जैसे कोर स्टेबिलिटी है, बैक स्ट्रेंथनिंग है, योगा है,
सम स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज जैसे बैक के लिए खड़े रहे, फिर जॉगिंग करनी है, चलना है, ताकि आपका स्ट्रेस जो दिन भर का हो चला जाए, वेट शिफ्टिंग भी हो, आपके पोस्चर एंड मसल बैक के जो मसल है वो टाइट के जगह पे इजीली मूवेबल हो, आपके जो एब्डोमेन के मसल है वो स्ट्रांग हो, थुलथुले या फ्लैबी ना हो, और आपका ये कोर जो हम बोलते हैं कोर एरिया है सेंट्रल टेंडन का जो बीच वाला बॉडी का एरिया है वो फिट हो जाए, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो जाए होगी बैक पेन की, दैट्स फॉर श्योर। थैंक यू सो मच सर, इतना डिटेल में आपने एक्सप्लेनेशन दिया और सिंपल सॉल्यूशंस भी दिया, थैंक यू। या आई डेफिनेटली रिकमेंड इट। वेलकम सर, वेलकम वेलकम राम जी। थैंक यू संदीप जी। एक लास्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, एज टाइम इज प्रेसिंग फ्रॉम दर्शन, उनके क्वेश्चन दो तीन बार आ गए थे, वी हैव मिस्ड दिस क्वेश्चन। यस दर्शन, आप क्वेश्चन सुन लेते हैं। हेलो सर। हेलो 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 दर्शन। हाँ सर, सो ड्यूरिंग द लॉकडाउन ना मैंने लाइक इंडोर रनिंग चालू किया था, सो तभी मुझे लाइक बेयरफुट था, सो तभी मुझे ब्लिस्टर्स फीट पे ब्लिस्टर्स आने लग गए, लाइक नाउ अभी आउटडोर रन चालू किया ना तभी ब्लिस्टर्स ज्यादा ही आने लग गए, सो शुड आई वरी अबाउट दैट और शुड आई कंटिन्यू द ट्रेनिंग और स्टॉप द ट्रेनिंग? See, you don't have to worry about that because it's a natural phenomena. When आपका friction, जब आप barefoot भागते हो किसी भी hard surface या indoor training पे, तो friction के वजह से आपकी जो sole की जो नीचे वाली screen है इसमें गर्मी के वजह से वो छाले आ जाते हैं, so this is called as a heat blisters. तो वो इतने dangerous नहीं, सिर्फ आपको ध्यान रखना चाहिए कि उसका infection ना हो जाए, और आपको तब तक रुकना चाहिए जब तक ये सारे blisters ठीक नहीं हो जाते हैं। तो इसमें बीटाडिन पाउडर, क्लीनिंग के जो मेथड्स है, डिटॉल या सेवलॉन से क्लीन करके उसके ऊपर पाउडर डाल के थोड़ा थोड़ी देर के लिए इसको पट्टी लगा के, जब आप इन्फेक्टेड एरिया में जैसे कि टॉयलेट एक्टिविटीज वगैरह में जा रहे हो, तब जब आप बेड पे हो तब आपको पट्टी वगैरह बांधने की जरूरत नहीं, खुले रखिए, तो ये अपने आप ठीक हो जाएंगे, और उसको कम से कम 2-3 हफ्ते लगेंगे ब्लिस्टर ठीक होने में, क्योंकि इसमें भी जैसे हमें कुछ बर्न इंजरी होने के बाद जैसे ब्लिस्टर आता है वैसे ही होता है, लेकिन बर्न इंजरी का ब्लिस्टर अलग है और ये ब्लिस्टर अलग है। जहां जहां ये ब्लिस्टर्स आएंगे वहां वहां जब ये ठीक हो जाएगा तो आपका स्किन नीचे से सोल का कड़क होने लगेगा, एक टफ स्किन बनेगा, फिर आगे जाके वहां पे ब्लिस्टर्स नहीं आते। लेकिन जब भी आप इंडोर ट्रेनिंग करें, आउटडोर ट्रेनिंग करें, तो अच्छे जूते पहनिए, उसके अंदर आप इंसोल भी रख सकते हैं जो नॉर्मल सिलिकॉन इंसोल्स रहते हैं। एम आई ऑडिबल? यस यस सर, यस सर। हाँ, बिकॉज माई बैटरी इज नाउ वर्किंग 20% ओनली, दैट्स वाई। बट एनी वे आई विल जस्ट फास्टली टेल यू कि आपको इंसोल पहनने हैं जो सिलिकॉन के इंसोल रहते हैं, जो कोई भी मेडिकल स्टोर में मिलते हैं वो यूज कर सकते हैं, क्योंकि एक सेकंड स्किन क्लियर करके रहते हैं, लेकिन वो इम्पोर्टेड है, वो महंगी आती है। जो नॉर्मल इंसोल्स है वो आपको 700 रुपये से लेके मुझे लगता है 1600 रुपये तक मिल जाएंगे, लेकिन जो इस सेकंड स्किन जो हम प्रोफेशनल प्लेयर्स वगैरह को देते हैं जो मैराथन रनर वगैरह, वो बहुत ज़्यादा महंगा आता है, 4000 से लेके 8000 तक। तो मैं वो सोल्यूशन आपको नहीं दूंगा, बिकॉज इट शुड बी अफोर्डेबल एंड डेली प्रैक्टिस में आपको यूज़ भी होना चाहिए। तो अगर आप इंसोल करते हो तो आपका फ्रिक्शन कम हो जाएगा, और आपकी बॉडी हीट ज़्यादा है दूसरे लोगों की, उसकी वजह से आपका फ्रिक्शन होकर हीट इंटरनल बढ़ता है, आपको उसमें छाले आने के, वहां पे ज्यादा गर्मी की वजह से छाला आ जाता है, और फिर वो ब्रेक होने के बाद उसको आपको पस या पानी निकलता है, फिर आपको 2-3 हफ्ते रुकना पड़ेगा ठीक होने के लिए, और बाद में आप फिर से एक्टिविटी आपके शुरू करें। वैसे आपका गेम कौन सा, इंडोर एक्टिविटी करते हो तो? मैराथन है सर, मैराथन है। हाँ, तो मैराथन में याद रखिए आपको जूते अच्छे पहने जो कि जेल जेल टाइप हो, जो हम नॉर्मल जूते पहनते हैं जैसे कि नाइकी वाले है या एडिडास वाले है, उसमें भी एक एसिक्स करके आता है, एक न्यू बैलेंस करके जूता आता है जिसके अंदर जेल कुशनिंग होती है। आप एडिडास और नाइकी में, मैं यहाँ पे कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एडिडास और नाइकी में भी अगर आप स्टोर कीपर को पूछोगे कि ये कुशन है क्या अंदर, इसमें जेल कुशन है क्या, हाफ कुशन है, फुल कुशन है, अगर आप फुल कुशन जेल का लेते हो तो आपको इंसोल डालने की जरूरत नहीं पड़ सकती, नेचुरली उसमें जेल होता है, तो आप भाग सकते हो उसके साथ। लेकिन अगर आपके जूते में नहीं है वो, तो आप एक एडेड लेयर आपके इसमें अंदर वाली सिलिकॉन इंसोल के डाल दीजिए, उसके ऊपर नॉर्मल हम जो इंसोल ऊपर रहता है ताकि आप फिसले नहीं, वो पहने एंड देन यू कैन रन। दूसरी एक मैं आप बात बताऊंगा कि अगर आपको बार बार ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप वैसलिन लगा के रखो रात में, ताकि आपके पैर यू नो मॉइस्चराइज रहे, अच्छे रहे, या फिर कोई ऑयल भी आपके पास वो लगा के रहिए, या ग्लिसरीन है तो ग्लिसरीन लगा के रात में, खास करके जब आप बाथरूम वाथरूम नहीं है तो पैर फिसल जाएगा आपका, तो इसका मॉइस्चर अंदर जाके आपको सुबह ट्रेनिंग के लिए इजी हो जाएगा। सुबह आप जब उठेंगे तो इसको क्लीन कर दीजिए नॉर्मलाइज स्पिरिट से, या भी बहुत सारा हमें सैनिटाइजर वगैरह मिल रहा है तो अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से वगैरह आप क्लीन कर सकते हो, और आप भागने की प्रैक्टिस वगैरह कर सकते हैं, लेकिन विथ इंसोल जब आप करें तब वैसलीन नहीं होना चाहिए, या फिर आपको कोई भी ऑयल नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज आप जब भागोगे तब आपकी इंटरनल मूवमेंट होगी और आप गिर जाओगे,
और आपको लगेगा कि स्लीपी हो रहा है करके. सो दिस इज अ सॉल्यूशन फॉर अ ब्लिस्टर. और ब्लिस्टर ठीक होने तक रुकिए, ब्लिस्टर जब पूरा ठीक हो जाएगा तब आप भागे, नहीं तो क्या होगा आपको बाकी साइड में पेन हो जाएगा और आपको दूसरा ब्लिस्टर भी आ जाएगा. ओके सर. ओके थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सर, आपने काफी सारे बातों में काफी सारे छोटे छोटे टिप्स दे दिए हमें, विच वी शुड टेक केयर इन आर डेली रूटीन. एंड ऑफ कोर्स व्हाइल हम जब कोई स्पोर्ट्स खेल रहे हैं, रन कर रहे हैं, भाग रहे हैं, हर तरह पे आपने हमें काफी सारे छोटे छोटे टिप्स दे दिए. दीज आर वेरी गुड टेक अवे सर, थैंक यू फॉर इट. एंड नाउ थैंक यू नेहा मैम. ये मेरी ड्यूटी भी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है नेशनलाइज की एक फिजियो के मैं आप सबको ये बताऊँ. और मैं उपका का बहुत आभारी हूँ, थैंकफुल हूँ कि उन्होंने ये प्लेटफॉर्म दिया. जो मैं अपना जो भी थोड़ा सा एक्सपीरियंस है और नॉलेज शेयरिंग है वो आप लोगों से कर पाया. मेरी सिर्फ इतनी इच्छा है जो मैंने आपको बताया वो आप सारे लोगों को बताइए, जो आपके जूनियर से प्लेयर से सीनियर सिटीजन से मास्टर से, और उनको भी ये तकलीफ जो हो रही है उससे राहत दिलाए. दैट इज ओनली अ सोल इंटेंशन ऑफ माइंड. एंड थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ यू फॉर गिविंग मी अ प्लेटफॉर्म. एंड स्पेशली डॉक्टर सुरेश हु इज बिहाइंड मी since so many days, and today was a difficult day for us because of the cyclone is going in Maharashtra and Pune. Since 5 o'clock I was at the stadium, not able to reach home. We are difficult that whether we are going to take this session or not, maybe delayed or something, but by God grace I reached around 5:45 and I gave him call that no, we will on live or at sharp 6 o'clock. So thank you Suresh also for bearing a patience with me also, sir. I'm Yeah, manage your time so much for us. Like we were all waiting for you, and we knew like whether you, it was such a difficult task for you to manage in as you have storm in Mumbai and Maharashtra region. But still, you for us and made it available. So I thank you for like coming to us and reaching us, sir. Thank you so much. Thank you so much, all of you. Our chairman, our Yopaka group chairman, sir, CA Uttam Prakash ji Agarwal is also with us. Sir, aap kuch kehna chahenge, aapke agar kuch, sir, kuch questions hai, aap good evening, chahenge, Dr. Sandeep and all my team, Suresh. Yes, sir. And yeah, so I at outset, let me say good evening and hello to everyone. And on behalf of Upaka and really, Dr. Sandeep, I will tell you, by 5 o'clock, I receive a call from Neha and Suresh. There is a difficulty in getting Dr. Sandeep. Yeah. You just ask him. I say, show must go on and Dr. Sandeep will be there because we are dealing with the people who are in the sports. And they are very punctual for responsibility and time and which you have proved today. Yes. Sandeep and this one, Suresh and Neha, they were very much intense. Yeah. But as a speaker and organizer, as a president of All India Chartered Accountant, I have seen the person to whom we entrust the responsibility to share the knowledge, they are more keen and they become more responsible toward the organizers. So today again, you have proved. And let me tell you, Dr. Saab, they given me the subject. Yeah. So I thought what I will do and what my chartered accountant will do attending because we chartered accountants are not a sportsman at all. Yes, absolutely. We are right, always sir. Playing on our table with the files. Yes, right? yes, and, sir. And just we people our own in our own way we are just finishing our life. Yes. But the way you explain each and every questions to my all delegate and participant, I must salute you, and. You are entitled for a lot of clappings for sharing your knowledge to all of us. I am also become a selfish like all other delegates. I also become a selfish like other delegate, not being even the sportsman. Just I would like to ask for myself because I am traveling too much. I do not have any diabetes. Yes, I have no yes. blood pressure, nothing. Yeah. But in mere haath pairon ke jo nerves hai, ye jo haath pair hai, mere niche ke ungliya fingers hai, inme bahut dard ho jata hai. इनमें बहुत दर्द होता है. हाँ जी, हाँ. तो मुझे कभी किसी ने कहा विटामिन डी है, कभी विटामिन बी 12 है वगैरह, मैं सब गोली वोली लेता रहता हूँ. हाँ तो कभी रिलीफ मिलता है. मैं रोज सुबह 1 घंटा चलता हूँ, करीबन 6.5 किलोमीटर चलता हूँ, 10,000 स्टेप्स होते हैं. हाँ जी सर. तो ये मेरा एक क्वेश्चन है दैट व्हेन वी एंड द सेशन यू कैन आंसर मी. बट सर लेट मी टेल यू विद द टोटल devotions and dedications of CNA and Dr. Space. Yeah. They build
a very nice center, Upaka. Dr. Lockdown is over. We must sir. Take Sandeep ji there. We must take Sandeep ji to our campus. And Sandeep ji, I would like that your assistance, guidance, create the whole total awareness of the sports activity. Sure, sir. I'll definitely. Only these sports are only in the hands of some few people. We want to make more and more people in this activity. And we want to build up a center in such a way that more and more our Indian players. For next 1 year, I don't find any opportunity for the people for business and all these things. Why don't we utilize this time? Yes. By creating the talent of our country. Absolutely right, sir. So we have a very good campus of 25 acres. I built up all type of sports stadium. Yes. Right. Very beautiful, fully organic farming. So many things. And Nehaji will be giving you, sending you the video. So how we utilize this infrastructure, which I created in the memory of my mother. Yes. So we can bring the talent from this country. Absolutely right, sir. I will not take much time of all the delegates on this screen. And battery is also 20% of yours, I understand. So you can just advise me. And Dr. Suvesh and Neha will be discussing with you. And I will request you if you can spare your valuable time to be part of our advisory board also. So we will discuss with Dr. Yes, sir, Sandeep. Absolutely. And thank you very much on behalf of all my people and on behalf of me. And thank you, Suvesh, for bringing such a nice gentleman who has a deep knowledge. He has given a solution to all the people, chartered accountant, IT people, my students. So it's a great session. Everybody, I think, is enjoyed. Yes, sir. Absolutely. Thank you so much. Can I come on sir's question now, Dr. Suresh or yes. sir? Yes. Yeah. Yes. So, sir, the problem which you are facing is it also a sedentary problem? Because of we are not, you know, active so much. We have even a physiotherapist, even a chartered account. Everybody is in a, as compared to the foreigner or our representative, comparing to the other active persons, we are also as a sedentary person. What problem you face also, we also face. But definitely what you are facing, sir, it is a problem of nerves. Again, I'm riddling. It is a problem of nerves, which is giving you problem to your muscles. Because now, as per your age, you are not getting that much strength, whatever you have in your, you know, young age or when you are 25, 30, now is decreasing. So your fine movements are getting more controlled required. So what happened? Your weak muscles of your muscles, your hand or your leg required more effort to do that particular activity or do skillful more activity. Jaise aap pen se bhi zyada dikhte ho, या कंप्यूटर पे काम करते हो, उसकी वजह से जो स्पाइन फाइन एक्टिविटी है वो करने के लिए आपको फाइन एक्सरसाइज की जरूरत है. और आपको जो उन्होंने बोला है कैल्शियम, B12, D3, ये सब करते हुए आपको आपका एक NCV का टेस्ट रहता है, विच इज कॉल्ड एज नर्व कंडक्शन वेलोसिटी, एंड EMG टेस्ट रहता है, इट इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रोमायोग्राफी. तो इसमें मसल की एक्टिविटी अभी स्टेटस क्या है और नर्व का कंडक्शन वेलोसिटी क्या है, कि वो स्लो हो गई है या फास्ट है, या जैसे आपको ये एज में चाहिए वैसे ही, या आपके पुरानी एज के हिसाब से है. अगर उसका थोड़ा सा हमें ब्यौरा मिल जाए या वी गेट दैट स्टेटस ऑफ दैट, देन वी कैन टेल यू व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ इन योर बॉडी और एट योर मसल्स, एंड अकॉर्डिंगली वी कैन गिव यू सम एक्सरसाइजेस. इसमें सर स्मॉल स्मॉल एक्सरसाइज रहते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए सुई को पकड़ने की एक्सरसाइज कर सकते हो, मार्बल्स रहते हैं उसको एक दूसरे के दूसरी जगह पे रखते हैं, पेन से लेके भी कुछ एक्सरसाइज होते हैं, हैंड ग्रिपर्स रहते हैं, हैंड स्प्रिंग की एक्सरसाइज रहते हैं. उससे आप अगर एक्सरसाइज करो तो जो माइक्रो सर्कुलेशन और माइक्रो कंडक्शन वेलोसिटी ऑफ नर्व है सेंसरी, वो आपके लास्ट पार्ट ऑफ नेल तक, जो हम नेल बड बोलते हैं, वहां तक चला जाएगा और आपके जो वहां के प्रॉब्लम्स है वो भी सॉल्व होने लगेंगे और यू विल कम बैक टू द नॉर्मल ऑल्सो. बहुत बार क्या होता है, हम लोग ये नहीं, जैसे गाड़ी को सर्विसिंग रखती है, 4-व्हीलर या 2-व्हीलर हो, अगर उसमें प्रॉब्लम हम चलाते रहे तो वो भी घिसती है और उसका परफॉर्मेंस कम होने लगता है. लेकिन अगर हम इंजन ऑयल बदल दे, उसका ग्रीसिंग अच्छा कर ले, उसको अगर हम लोग एक्सरसाइज कर ले, उसका चेन ठीक से ठीक रखे,
तो हमें वापस वही परफॉर्मेंस मिलता है जो हम पहले मिलते थे। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ 100% मिलेगा, लेकिन 95-90% डेफिनेटली मिलता है, जिससे आप आपके बॉडी के भी इस पार्ट को अगर सही सर्कुलेशन, खुराक, एक्सरसाइज वगैरह दे दो तो डेफिनेटली ये ऑल्सो वर्क विद द मैक्सिमल कैपेसिटी ऑफ इट्स नॉर्मलिटी एंड दिस प्रॉब्लम विल बी सॉल्व। ओके, सो ये प्रॉब्लम बहुत सारे आईटी वर्कर जो ये है, लीगल एडवाइजर्स है या फिर वकील है, एडवोकेट है, जो ज्यादा काम करते हैं पेन से, जैसे क्लेरिकल स्टाफ वगैरह है, इन सभी को सर देखा जाता है। और जो बैठे हुए ज्यादा ट्रैवल करते हैं, जिनकी एक्टिविटी कम है, उनमें देखा जाता है, क्योंकि ये रिफाइनिंग रिसर्कुलेशन नहीं होता है और उसकी वजह से ये छोटे छोटे प्रॉब्लम्स अभी दिखते हैं, लेकिन वो आगे जाके बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं। सो ये आपके इसमें है थोड़ा सा, अगर हम लोग आपके इसमें इन्वेस्टिगेटेड कर ले तो डेफिनेटली वी विल फाइंड वन एक्यूरेट एंड करेक्ट सॉल्यूशन फॉर यूर प्रॉब्लम्स ऑल्सो। और रही बात आपकी सेंटर की, मैंने अभी देखा है सर ये स्लाइड शो पे, बहुत अच्छा है। इससे पहले मेरे सुरेश से सिर्फ एक हफ्ते से बात हो रही थी, बट वंडरफुल सेंटर यू हैव सेटअप। और सबसे बढ़िया बात, आपके आपने मम्मी के मेमोरियल में बनाया है। आप सोचिए, आपके माँ के मेमोरियल में बनाया हुआ ये सेंटर जो है, एक्सेलेंस सेंटर, इंडिया में बहुत कम सेंटर से सर ऐसे, जो सेंटर कितने सारे बेटों को, जो इंडिया के बेटे है या भारत के बेटे है, उनको एक्सेलेंस लेवल पे लेके भारत माँ की सेवा करेंगे डायरेक्टली। जो उनके लिए जब मेडल लाएंगे, ऑटोमेटिकली आपके सेंटर्स का नाम भी बढ़ेगा, क्योंकि वो रिप्रेजेंट करेंगे सेंटर को, और ऑटोमेटिकली देश का नाम भी बढ़ेगा। और आपने जो आपके मम्मी के लिए किया है मेमोरियल, उसका जो आपका एम है वो भी सफल हो जाएगा सर। सो आई एम वेरी थैंकिंग, आई वुड लाइक टू बी एडवाइजरी बोर्ड ऑन यूर डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट। आई विल ट्राई माई बेस्ट टू हेल्प यू आउट फ्रॉम ऑल द एंगल्स ऑफ माई साइड। थैंक यू वेरी मच। Thank you, sir. Thank you so much, Sandeep sir, for your kind words. Sir, अभी भी questions आ रहे हैं Facebook पे, हम live थे तो Facebook live पर भी एक question आया है. If you don't mind 2 minutes, sir, if you can give एक last question to sir. मैं भी थोड़ा सा लालची हो रही हूँ. अब से एक second, अब से mute पे चलेगा, एक second अब mute पे होगा. पहले unmute you. जी sir. हाँ, मैं बोल रहा हूँ, आप ये सवाल ले सकते हैं, 10% है तो हम एक दो सवाल ले सकते हैं, और अगर किसी के और सवाल है तो हम लोग ऐसे कर सकते हैं कि एक नेक्स्ट सेशन आते हुए दिनों में कभी रख के वो क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लेंगे। जी जी, हमने हमारे ईमेल आईडी एंड फोन नंबर भी रखा है, इफ एनीबॉडी हैज एनी क्वेश्चंस आप उस पे दीजिए, हम सर के साथ जरूर आपका आंसर सॉर्ट करेंगे। सर, एक फेसबुक पे क्वेश्चन आया है। फेसबुक, इफ अ पर्सन हैज गॉट इंजरी ऑफ बैक मसल्स ड्यूरिंग क्रिकेट मैच, व्हाट विल बी द ट्रीटमेंट। ये क्वेश्चन है फ्रॉम शमशेर अली जी। शमशेर अली जी, अगर आप मुझे लाइव सुन रहे हैं तो बैक प्रॉब्लम बहुत सारे रीजन से होता है। क्रिकेट में किस वजह से हुआ है, अगर आप बॉलिंग डाल रहे हो तो बॉलिंग की वजह से हुआ है, या आप बैटिंग कर रहे हो तो बैटिंग की वजह से हुआ है, या विकेट कीपिंग कर रहे हो तो विकेट कीपिंग की वजह से हो रहा है, ये देखना पड़ता है। क्योंकि इसमें बहुत सारे बार बैक में बॉलर्स को, फास्ट बॉलर जो रहते हैं उनको क्रैम्प आना, पुल होना, मसल टियर होना, स्ट्रेस होना, स्ट्रेस फ्रैक्चर होना, ऐसी बातें होती है, लंबा स्ट्रेस फ्रैक्चर बोलते हैं उसको। जब बैट्समैन कभी ये करता है तो बहुत सारी बार वो स्वीप मारता है या पुल के जो शॉट्स रहते खेलता है तो उनमें उनको लैटरल स्ट्रेन हो जाता है, या जो स्ट्रेन आपके जो रिब्स है वहां से लेके पीछे चला जाता है तो उसके वजह से भी होता है। किसी किसी को विकेट कीपर वगैरह रहते हैं, उनको ऊपर नीचे बैठने की वजह से, साइड में डाइव करने की वजह से या क्रॉस ड्राइव करने की वजह से आपके बैक में स्ट्रेन आता है और उसकी वजह से भी प्रॉब्लम होती है। तो प्रॉब्लम क्या है ये पहले हमें डायग्नोज करनी पड़ेगी, सिर्फ बैक प्रॉब्लम बोल के हम आंसर नहीं कर पाएंगे। प्रॉब्लम क्या है आपका, स्पेसिफिक डायग्नोसिस क्या है, और उसके ऊपर उसके लिए करेक्शन एक ट्रीटमेंट क्या है, या क्यूरेटिव ट्रीटमेंट, प्रिवेंटिव होती है, हम लोग आपको प्रिवेंटिव तो बहुत बताएंगे लेकिन क्यूरेटिव ट्रीटमेंट भी क्या है। वो क्यूरेटिव ट्रीटमेंट करने के लिए हमें आपकी थोड़ी स्पेसिफिक इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन लगेगी, तो आप इनको आपके ईमेल के जरिए दे दीजिए। अगर उसमें स्पेसिफिसिटी मुझे थोड़ी मिलती है तो मैं डेफिनेटली आपको गाइड करूंगा कि क्या ट्रीटमेंट आपको करवाना है। लेकिन यस, बैक एक्सरसाइजेस, एक्सटेंशन एक्सरसाइजेस, फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस, आपका बैक एक्सरे थोड़ा सा अगर आप हमें शेयर करते हैं तो हम उसके ऊपर आपको रेमेडी जरूर बताएंगे। थैंक यू सर, आई थिंक थैंक यू शमशेर जी का, ही विल सेंड अस द क्वेश्चन, उनको मैसेज चला ही गया कि वो हमारे ईमेल आईडी पे मैसेज करते, मैं आपको कनेक्ट करवाती हूं फिर सर। एंड आई थिंक हमारे साथ क्वेश्चंस और आने वाले हैं, एंड आपके साथ और भी टॉपिक्स पर डिस्कस करना है, नॉट जस्ट स्पोर्ट्स प्रीहैब एंड रीहैब, और भी टॉपिक्स पर डिस्कस करना। आई थिंक वी शुड डू वन मोर सेशन, व्हाट यू से डॉक्टर सुरेश सर, एक सेशन इनके साथ और करना चाहिए हमें। जी ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, हमारी पहले भी बात हुई थी डॉक्टर संदीप से,
कि लाइक ये फिजियोथेरेपी बहुत वास्ट कॉन्सेप्ट है एंड ये एक सेशन में सेटिस्फाई करना इट इज नॉट लाइक इट इज कम्प्लीटली इम्पॉसिबल सो वी हैव टू कीप फ्यूचर सेशंस विद डॉक्टर संदीप एंड डेफिनेटली जो भी हमारे जो मैसेज है डॉक्टर संदीप उनको आई एम 100% श्योर 200% श्योर कि उन्होंने क्लियर आंसर्स किए हैं एंड सबको ये सेटिस्फैक्टरी रहेगा और बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे सो वी विल डेफिनेटली गो फॉर नेक्स्ट सेशन एज वेल थैंक यू श्योर श्योर सुरेश जी यस सर जी संदीप सर आई विल कंक्लूड दिस यस सुरेश सर हाँ तो डेफिनेटली लाइक वी विल मूव फॉर नेक्स्ट सेशंस एंड हम लोग अभी ये जैसे कि टाइम का प्रिवेलिंग रखते हुए हम लोग ये सेशन को एंड करते हैं एंड डेफिनेटली जो भी क्वेश्चंस है सर वी विल क्लियर ऑल योर क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट सेशंस एंड थैंक यू डॉक्टर संदीप गायकवाड़ जी आर चेयरमैन उत्तम प्रकाश जी एंड ऑल आर व्यूअर्स फॉर लाइक टू बी लाइक स्टडी एंड आपने डेढ़ घंटा हमारे लिए स्पेंड किया है और आप जुड़े रहे हमारे से हमारे साथ लाइव और लास्ट तक जुड़े रहे तो आई थैंक यू ऑल फॉर जॉइनिंग विथ अस एंड थैंक यू डॉक्टर सुरेश डॉक्टर संदीप जी थैंक यू वेरी मच सुरेश जी एंड अगेन थैंक्स ऑल ऑफ द उपका मेंबर्स एंड डिग्निटरीज थैंक यू वेरी मच Thank you, thank you, sir. Thank you, Uttam ji. Thank you, Sandeep ji. Thank you, Dr. Sir, I'll conclude this meeting now. Thank you, sir. Thank you, Neha ma'am. Thanks a lot. Yeah. Okay, bye.